जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं। आई होप आप अच्छे होंगे, ठीक होंगे और आपकी तैयारी जोर शोर से चल रही होगी और अच्छी भी चल रही होगी। तो चलिए आपका स्वागत करते हैं हम अपने यूट्यूब चैनल ए टू जेड फौजी ब्लॉग में। आज का वीडियो लेकर आए हैं, आपका टाइपिंग टेस्ट का निकल के आया है, जो कि एसएससी की हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री का, जिन्होंने भी फॉर्म 2022 का भरा था, जिनका पीटी पीएचटी हो गया था, टाइपिंग बाकी था, उसका डेट आ गया है। देखिए, बात करते हैं आपका एसएससी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री 2022 की, जो दिल्ली पुलिस की थी। उनका टोटल पोस्ट 835 पोस्ट पे थी, जिनका पीटी और पीएचटी 14 से लेकर 23 मार्च तक कंप्लीट करा दी गई थी। और उनका टाइपिंग डेट आ गया है, जो कि 17 तारीख से आपका टाइपिंग शुरू हो जाएगी और ये 19 तारीख तक आपका टाइपिंग चलेगी। तो जिन्होंने भी अपना पीटी पीएचटी पास किए होंगे, एसएससी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री का फॉर्म अप्लाई किए होंगे, पास होंगे, जिनको भी टाइपिंग टेस्ट देना था, उनका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो रहा है। आप जाके फटाफट से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए। कैसे डाउनलोड करना है आपको स्टेप बाय स्टेप बता देंगे या डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे। आप डायरेक्ट वहां भी जाके आप अपना एडमिट कार्ड टाइपिंग का डाउनलोड कर सकते हैं और अच्छे से टाइपिंग दीजिए, सिलेक्शन लीजिए। बस एक यही छोटी सी जानकारी देना था आपको। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, तो हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाली घंटी को प्रेस कर दे, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मिलते हैं ऐसे ही वीडियो में, तब तक ले जय हिंद, वंदे मातरम।